सो है गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस फिर से एक कर रहा हूँ मैं राइड जो दीपावली के स्पेशल पे। तो मैं जा रहा हूँ गाइस अभी कौवा खाली, जहाँ पे क्रैकर्स का मार्केट लगता है। मतलब बहुत सारे स्टॉल लगता है वहाँ पे सस्ते दामों पे, चीपेस्ट रेट में बोलते हैं लोग। लेकिन जा रहे, देखते हैं, चेक करते हैं क्या प्राइजेस है। अगर कम बेसी हुआ, थोड़ा कम हुआ तो हम बच्चों के लिए ले लेंगे, परी, अनन्या, आयुष और आराध्या के लिए, चारों के लिए। तो फिलहाल अभी हम निकल चुके हैं, तो बस अभी जा रहे हैं हम वहीं पे कौवा खाली। तो जाके देखते हैं वहाँ पे क्या प्राइजेस है, क्या प्राइजेस में मिलता है। तीन बत्ती मोड़, ये रहा सामने तीन बत्ती मोड़। यहाँ से लेंगे हम लोग राइट टर्न मेडिकल के जाते हुए रास्ते में। तो फिलहाल अभी हम लोग पहुँच चुके हैं तीन बत्ती मोड़ में, और यहाँ पे लगा है हमारा ट्रैफिक रेड सिग्नल। तो चलेगा, रेड सिग्नल भी खुल गया आते आते, सही है। तो ये गाइस, ये रहा वो ब्रिज, मेडिकल ब्रिज। आपको दिख रहा होगा यहाँ से बहुत बड़ा हॉस्पिटल ये सामने लगा यहाँ पे। तो पहले देख लेते हैं कोई गाड़ी आ रहा है या नहीं आ रहा। पीछे ये आ रहा गाड़ी यहाँ पे। तो ये लगा गाइस बहुत बड़ा इंस्टॉल। चलते हैं इसके अंदर, और हमें जाना है 19 नंबर इंस्टॉल पे, जो जान पहचान है। तो फिलहाल यही है गाइस, देख लीजिए। उन्नीस नंबर राम नारायण गाइस, यही रहा इंस्टॉल। चलते हैं यहाँ पे करते हैं बात, क्या रेंज का है क्या नहीं है। फिलहाल ज़्यादा दूर तो नहीं है घर से भी, बस मेडिकल जाने वाला रास्ता पे है। ये देखिए यहाँ पे बहुत सारा इंस्टॉल लगा हुआ है। हर एक तरीका का पटाखा आप ले सकते हैं, क्रैकर्स ले सकते हैं, हर एक तरीका का। 18 नंबर 10 राम नारायण 19 नंबर। तो फिलहाल अभी चलते हैं उसके अंदर और करते हैं बात। तो गैस फाइनली हम पहुंच चुके हैं, और ये रहा हमारा क्रैकर्स का गोदाम। बोले तो गोदाम ही समझ लीजिए। देखिए गाइस,
मतलब सारा इंस्टॉल नीचे लगा हुआ है, देखिए हर एक तरीका का क्रैकर्स है यहाँ पे, बस बड़े बड़े आवाज़ छोड़ के बच्चों के लिए छोटा छोटा वाला। या थोड़ा बहुत ये रहा हमारा क्रैकर्स, थोड़ा बहुत सामान हमने ले लिया और बस अभी यहाँ से निकल रहे। और ये देखिए आपको दिखा, चारों तरफ इंस्टॉल मैंने लिया था 19 नंबर से, ये रहा शॉप नंबर 19, ठीक है। रेट भी काफ़ी अच्छा है, बस मतलब चीप एंड रेट है, मार्केट से तो सस्ता ही लगा मुझे। तो फ़िलहाल आके आप यहाँ पे दीपावली तक रहेगा, विजिटिंग कर सकते हो, ठीक है। ये है कौवा खाली में, एकदम सामने डिसन हॉस्पिटल के सामने। और ये रहा गाइस, देखिए चारों तरफ इंस्टॉल है, आसपास में कोई घर नहीं है क्योंकि क्रैकर से कुछ भी हो सकता है, इसीलिए। और ये सामने रहा मेन रोड गाइस। तो फ़िलहाल अभी चलते हैं, ये रहा हमारा स्कूटी और निकलते हैं यहाँ से। थोड़ा बहुत अपने बच्चों के लिए, तो फिलहाल ये देख सकते हैं यहाँ पे बैनर लगा हुआ, सिलीगुड़ी फायरवर्क्स मेला। तो थोड़ा बहुत ले लिया है, ठीक ही है, बच्चा लोग का मन है। तो अभी फ़िलहाल निकल रहे हम घर। अरे तारा की कैसे कैसे गाड़ी घुमाता रे भाई, बिना इंडिकेटर का घुमा रहा है। कैसे कैसे लोग मिलते हैं दूर से। घुस जा भीतर, चला जा, चल जा। कहाँ बात ना, खोल रहा है पीपल को, पीपल का हमको दिया, हमको बोलता है और आराम कर कर भेंट करो। यही होता है, आदमी घुसा, क्या गाइस, ये देखो कैसे टोटो चला रहा है, ये जो चला रहा लड़का, ये जो टोटो आप देख सकते हो, ये देखिए टोटो चलाने का स्टाइल देखिए ना, ये है टोटो चलाने का स्टाइल। उसको कोई मतलब नहीं है गाड़ी कौन सा आ रहा, कौन सा पीछे आ रहा, क्या आ रहा नहीं आ रहा, उसको मतलब नहीं है, बस उसको अपना प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो फिलहाल हम बंद करते हैं ब्लॉग एंड यहीं पे। तो आपको अगर मेला लेना, अगर आपको क्रैकर्स लेना है, पटाखे लेने हैं, तो आप चला जाइएगा कौवा खाली में, तो आपको वहाँ पे मिल जाएगा गाइस। तो चलिए करते हैं ब्लॉग एंड यहीं पे, बाय गाइस।